सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आज अपन अनबॉक्स करने वाले हैं एंटर कंपनी की तरफ से आने वाला एक कीबोर्ड फाइटर्स। यूएसबी कीबोर्ड है, वैसे ये एक वायरलेस कीबोर्ड नहीं है, बट जिस 800 से 1000 के अंदर एक सबसे अच्छा कीबोर्ड मुझे लगा। सो लेट्स अनबॉक्स इट। पीछे तो एक्सपर्टीज लिखी हुई है, अपन वो पढ़ सकते हैं। यहाँ पर ये कुछ लिखी हुई है, जैसे इसमें 104 कीज हैं और ये सारे चीज फीचर्स हैं इसके। सो लेट्स अनबॉक्स इट। ये रहा कीबोर्ड, बहुत अच्छी क्वालिटी का है और ये एक मैकेनिकल कीबोर्ड है, तो इसकी कीज भी ऐसे निकल जाती हैं। और इसकी फुल वीडियो देखनी है तो मेरे चैनल पर डली हुई है, आप उधर जाकर देख सकते हो। बट ये जो कीबोर्ड है मुझे सबसे अच्छा लगा 1000 की रेंज में। तो